मजदूर दिवस के उपलक्ष्य में बुधवार को पूर्वोत्तर रेलवे कर्मचारी महासंघ ने रक्तदान शिविर का आयोजन किया। साथ ही इन मौके पर रक्तदान करने का महत्व भी बताया। वहीं संस्था के पदाधिकारियों ने रक्तदान भी किया। इस मौके पर रेलवे विभाग के पदाधिकारी आदि मौजूद रहे। मजदूर दिवस के उपलक्ष्य में बुधवार को पूर्वोत्तर रेलवे आज जो आप ब्लड डोनेट कर रहे हैं, किस संस्था के अंतर्गत क्या मोटिव है आपका? हमारा मोटिव है, हमारे खून देने से किसी की आवाजाही बचती है तो देना चाहिए। मैं पहले से देता आ रहा हूँ। आप भी यहाँ रेलवे वर्कशॉप में कर्मचारी हैं? डोनर मैं बुला दे रहा हूँ, नदीम भाई का लीजिए। आप लोगों से भी थोड़ा सा हम लोग तो ऑर्गेनाइजर हैं। अच्छा, मेन है डोनर लोग का। आज कैसा कार्यक्रम है, क्या शुभ नाम है आपका? मेरा नाम नदीम खान, मैं वर्कशॉप में टेक्नीशियन हूँ। रेलवे वर्कशॉप में टेक्नीशियन हूँ और बॉडी बिल्डिंग करता हूँ। हर 6 महीने में डोनेट करता हूँ ब्लड। फिर उसके बाद मेरी बॉडी हर 6 महीने ग्रोथ करती है और मेरी सर्विस 20 साल कम्प्लीट हो चुकी है रेलवे में। बावजूद मेरी बॉडी बिल्डिंग में अभी मैं नेशनल खेल किया है और जब भी डोनेट करता हूँ मेरे बॉडी में चेंजिंग आता है। जी, नेक्स्ट क्या शुभ नाम आपका? गोविंद कुमार जी, ये ब्लड डोनेट किया आपने, क्या मोटिव है, क्या मकसद है आपका? रक्तदान तो सभी को करना चाहिए क्योंकि ये कहीं बाहर से तो हम ले नहीं सकते, तो ये अच्छा तरीका है लोगों से संपर्क करके और रक्तदान करना चाहिए। जी सर, आपका क्या शुभ नाम है? पंकज भट्ट जी सर, मैं अभी तक 34 बार ब्लड डोनेट कर चुका हूँ और ये जो कैंप आप लोग देख रहे हैं, ये 13वां हम लोग का कैंप है, 13 कैंप। किसके अंतर्गत कैंप लगाया है? ये पूर्वोत्तर रेलवे कर्मचारी संघ, ये हम लोग का एक कर्मचारियों का यूनियन है जो पिछले मजदूर दिवस में हम लोग यहाँ पर अपना ब्लड देते हैं और हम लोग तो प्रत्येक 3-3 महीने में अपना ब्लड दान करते हैं, ऐसे करते हैं लगातार। ये 13 कैंप है और एक रक्त देने से आप लोग जानते हैं 3 आदमियों की ज़िंदगी बढ़ती है। दूसरों की बचने से अलावा हमारा अपना, क्योंकि हमारा अपना सबसे काफ़ी अधिक बेनिफिट है, जिसके लिए हमें नियमित रक्तदान करना चाहिए। मेरा नाम देवेंद्र दुबे है और मैं आईवे ब्लड बैंक से हूँ। मैं टेक्नीशियन हूँ। ब्लड देने से सर कई फ़ायदे होते हैं। ब्लड देने के बाद आदमी अगर ब्लड नहीं देता तो उसकी ऑलरेडी बॉडी 35 दिन के बाद में ब्लड को बाहर निकाल देती है। अगर आप ब्लड देते हैं तो सबसे पहली बात है कि आजकल जो सबसे बड़ी बीमारी चल रही है थैलेसीमिया, जिसमें यहाँ ये लोग जो ब्लड देते हैं, इस ब्लड से वो जो थैलेसीमिया के बच्चे हैं वो जीवित रहते हैं। अगर ये ब्लड देना बंद कर देंगे तो वो बच्चे कैसे जीवित रहेंगे, क्योंकि उसकी लाइफ साइकिल करीब 35 वर्ष तक होती है और ये ब्लड उन थैलेसीमिया बच्चों को दिया जाता है। इसके अलावा जो कैंसर बच्चे होते हैं, कैंसर से पीड़ित होते हैं, या जो RTA मतलब एक्सीडेंटल या डायलिसिस जिनकी होती बार बार, उनके यहाँ 2 बंदे अगर हैं तो 2 दे चुके हैं, इसके अलावा कहाँ से ब्लड आएगा? तो ये लोग जो कैंप करते हैं, इन्हीं का ब्लड उन लोगों को दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप ब्लड देते हैं तो आपके बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है, हीमोग्लोबिन बढ़ता रहता है और सबसे बड़ी बात यह है कि ब्लड देने के बाद में बॉडी अच्छा ग्रोथ करती है, जिससे फील अच्छा ही होता है। किन किन लोगों को ब्लड डोनेट करने में परेशानी होती है, क्या मतलब दिक्कतें आती हैं, मतलब ऐसा क्या है? कोई दिक्कत नहीं आती है, ये केवल आदमी के अंदर माइंड का है कि मैंने ब्लड दिया, मुझे कमजोरी आती है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। ब्लड सभी को देना चाहिए। मैं यही सबसे अपील करूँगा कि ब्लड सभी लोग दीजिए, ताकि आपके द्वारा 4 लोगों की जान बचती है, जिसमें ब्लड सेल आता है, एक प्लेटलेट बनता है, प्लाज्मा बनता है, क्रायो बनता है। तो ये एक बंदे के ब्लड देने से 4 लोगों की जान बचती है। तो मैं समझता हूँ कि हर किसी व्यक्ति को अवेयरनेस होना चाहिए और सभी लोग ब्लड दान करें ताकि और लोगों की जान बचे। आपकी संस्था जो IMA है, ये किस तरह का कार्य करती है ब्लड डोनर के ऊपर, किस तरह का काम करती है? मतलब ऐसी ब्लड डोनर मोबाइल जो वाहन है, कितने वाहन है आपके पास? हमारे पास वैसे तो बस तो एक हमारे पास है, इसके अलावा 2 वाहन और हैं और जगह जगह हम लोग कैंप लगाते हैं। ये चैरिटेबल है और वहाँ से थैलेसीमिया के बच्चों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है ब्लड। बकाया ब्लड जो देता है उसके केवल टेस्टिंग चार्ज दिया जाता है और वैसे